हेलो स्टूडेंट, आप सब जानते हैं कि व्हेन एसिड रिएक्ट विथ मेटल इट फॉर्म हाइड्रोजन गैस और हाइड्रोजन गैस बर्न विद द पॉप साउंड। आज हम लोग उसी पॉप साउंड को सुनेंगे। क्या सच में हाइड्रोजन गैस ड्यूरिंग बर्निंग पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है? मेरे हाथ में एसिड है, मैं एसिड को इस फ्लास्क में, इस ग्लास में मैं डाल रहा हूं। ये रहे मेरे पास एल्युमिनियम के फॉयल यानी कि मेटल। मैं इसमें मेटल ऐड करूंगा और फिर थोड़ा सा रिएक्शन के लिए वेट करते हैं। आप इसमें हाइड्रोजन गैस बनते हुए देख सकते हैं। इसके जो एल्युमिनियम मेटल है इसमें रिएक्ट कर रहा है और ये हाइड्रोजन गैस बन रहा है। आपको इसमें ऊपर से निकलते हुए हाइड्रोजन गैस धुआं दिख रहा होगा। हम जानते हैं कि हाइड्रोजन गैस जो है वो ड्यूरिंग बर्निंग ये पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है। करके देखते हैं क्या ये ड्यूरिंग बर्निंग पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है। देखेंगे हम लोग इसमें। आपने देखा, इससे ये बुझा दिए बिठा साउंड। आप ध्यान से सुनिएगा इसमें साउंड आप इसका। हैव यू हर्ड दिस? ये इसका पॉप साउंड हुआ। ये जो रिलीज हो रहा है ये हाइड्रोजन गैस है, इसका ये है। काफी ये हीट हो चुका है क्योंकि हम जानते हैं इट्स एन एक्सोथर्मिक रिएक्शन ऑल्सो। लुक, आपको दिख रहा है आपको इसमें ये once again